मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, दुनिया में हजारों नहीं बल्कि लाखों अक़साम के परिंदे पाए जाते हैं। कुछ ऐसे जो हर सुबह हमारे घरों के करीब चहचहाते हैं और कुछ ऐसे जो इंसान की आंख ने आज तक करीब से नहीं देखे। लेकिन इन सब में कुछ परिंदे ऐसे भी हैं जिन्हें देखकर यकीन करना मुश्किल हो जाता है कि क्या ये वाकई इसी जमीन पर बसते हैं या किसी दूसरी दुनिया से उतरे हैं। इनके रंग ऐसे जैसे कुदरत ने खुद पेंट किए हों। इनकी हरकत ऐसे जैसे किसी कहानी की मखलूक जिंदा हो गई हो और इनकी आवाजें कभी दिल को सुकून देती हैं तो कभी खौफ पैदा कर देती हैं। आज की वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं दुनिया के वो अजीबो गरीब परिंदे जिन्हें देखकर आप यकीन नहीं करेंगे कि ये हकीकत में मौजूद है। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं उस परिंदे की जो सदियों से इंसान की तवज्जो का मरकज रहा है, यानी हुदहुद। जी हाँ, वही परिंदा जिसका जिक्र ना सिर्फ पुरानी किताबों में बल्कि कुरान करीम में भी मिलता है। अगर कभी आप किसी बाग या खेत में चल रहे हो और अचानक एक ऐसा परिंदा आपके सामने आ जाए जिसके सर पर पंखों का ताज हो, तो समझ जाएं कि ये कोई आम मखलूक नहीं है। ये कुदरत का वो नायाब शाहकार है जिसे दुनिया हुदहुद के नाम से जानती है। ये परिंदा आमतौर पर अफ्रीका, यूरोप और एशिया के गर्म इलाकों में पाया जाता है। इसकी लंबी चोंच, काले और सफेद रंग के परों की लकीरें और सर पर ताज की तरह खिलने वाले पंख इसे एक ऐसा रूप देते हैं जैसे कोई छोटा सा बादशाह जंगल में निकल आया हो। जब ये परिंदा अपनी गर्दन अकड़ाता है और ताजनुमा पंख खोलता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई कदीम जंगजू मैदान में दाखिल हो रहा। हुदहुद अपनी खुराक के लिए जमीन खोदता है। उसकी लंबी चोंच एक आले की तरह काम करती है। वो मट्टी में छुपे कीड़े, लार्वे और केचुओं को तलाश करता है और हैरत की बात यह है कि वो न सिर्फ इन्हें पकड़ता है बल्कि अपनी चोंच के जरिए जमीन की गहराई तक जा सकता है। इसलिए इसे कुदरत का इंजीनियर कहना गलत नहीं होगा। लेकिन हुदहुद की सबसे खास बात यह है कि ये परिंदा यादाश्त में कमाल रखता है। ये अपने रास्ते, अपने घोंसले, हत्ता कि अपने साथी की आवाज को भी बरसों तक नहीं भूलता। यही वजह है कि पुराने जमाने में इसे खबर लाने वाला परिंदा समझा जाता था। बाज़ सकाफतों में लोग इसे नेक शगुन और खुशखबरी की अलामत भी मानते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं एक ऐसे परिंदे की जो छोटा जरूर है मगर अपनी खूबसूरती और अंदाज से बड़े बड़े दिल जीत लेता है। ये परिंदा है लॉन्ग टेल्ड टिट। ये परिंदा इतना नन्हा होता है कि आपकी हथेली पर आसानी से समा जाए, मगर जब ये अपनी दुम फैलाए तो लगता है जैसे किसी मुसव्विर ने कुदरत के कैनवस पर कोई लतीफ सा शाहकार बना दिया। इसका जिस्म बमुश्किल एक छोटी टेनिस बॉल के बराबर होता है, मगर दुम इतनी लंबी और नाजुक कि तकरीबन पूरे जिस्म जितनी। इसका सफेद, गुलाबी और स्याह रेशा ऐसा नर्म और नफीस होता है कि देखने वाला हैरान रह जाता है। आमतौर पर यह परिंदा यूरोप और एशिया के जंगलात में पाया जाता है, जहां यह दरख्तों की शाखों पर छोटे छोटे घोंसले बनाता है। हैरत अंगेज बात यह है कि ये घोंसले मकड़ी के जाले, खुश्क घास और पुराने पर जमा करके बड़ी नफासत से बनाता है, जैसे कोई माहिर इंजीनियर अपनी इमारत की बुनियाद रख रहा हो। लेकिन इसकी असल खूबी इसकी खानदानी जिंदगी में छुपी है। ये परिंदा अकेला नहीं रहता बल्कि हमेशा अपने गिरोह के साथ नजर आता है। एक गिरोह में अमूमन 10 से 20 परिंदे होते हैं जो एक दूसरे के साथ मिलकर खुराक ढूंढते हैं, घोंसले बनाते हैं और हत्ता के एक दूसरे के बच्चों की हिफाजत भी करते हैं। यानी अगर किसी एक के बच्चे हो जाएं, तो पूरा खानदान इनकी देखभाल में जुट जाता है। ये परिंदा ना सिर्फ खूबसूरत है बल्कि खुश अखलाक भी है।